सेट खुलते हैं ना, डायरेक्ट ऐसे खुल जाता, उड़ जाता है। ये पूरा ऐसा रहेगा। ऑर्डर जमा है ना। अरे आम्हाला झडक आहे, पाणी मारी लागतो। हां पाहिजे नाही इसको क्या पानी से धो सकते हैं इसको? हां इसको पानी से धो सकते हैं। इसको फिर सुखाना पड़ेगा ना। काम भी क्या है अभी? जरा पावडर गाडी लागली, पाणी काढ या म्हणजे धुवायला लागली। वो पावडर कितना दिन से काढलो नहीं पापा ने, कितना दिन से साफ नहीं किए थे? हो गया होगा 15 दिन। क्या प्लास्टिक लगा है क्या? रोल वाले दाल लागली आपको पावडर तर मला मिळेल ना। फिल्टर रख दिया जाता है, उसके बाद बोले लगाएंगे। उससे है ना क्या कर रहा है, क्या नहीं ये क्या है, वो क्या है। क्या लॉक है ना ये? हाँ ये लॉक सिस्टम है इसका। दोनों लॉक करने के बाद ये कैसे लगेगा? ये डायरेक्ट कैसे घुस जाता है या उसको भी घुस जाता है सीधा? डायरेक्ट कैसे फिट हो गया? ये निकलेगा नहीं? नहीं निकलेगा। हाँ ये हम लोग का क्लीन है ना। ये अपना वैक्यूम सिस्टम है। ये हम लोग का मुड़ गया।